बोलो 15 16 17 18 19 20 रुपये फुटकी 20 रुपये 20 रुपये 20 रुपये जापान चार करो बोले बोलो बोलो 10 रुपये खाली 10 रुपये 11 रुपये 12 रुपये 12 रुपये लोग चारों हाँ यार बढ़ते बोले बोलो 2 मिनट का कार्य बोले बोलो बोलो 25 26 27 28 29 30 रुपये 30 31 रुपये बहुत ಒಂದು ಹೆಸರು ಅಣ್ಣ 18 रुपये 13 रुपये 14 रुपये 14 रुपये SLM देख फारूक बोलो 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 15 रुपये 16 रुपये 17 रुपये 18 रुपये 20 रुपये 21 22 23 24 25 26 27 27 रुपये 25 करो साहेब 16 रुपये 17 रुपये 18 रुपये हाँ मंदे तीन में दो बोलो 30 रुपये खाली 30 रुपये 31 रुपये 32 रुपये 32 रुपये एक अंजी मामू है तुमको बोलो 10 रुपये बोला खाली 7 रुपये किलो 10 रुपये बस है saya banda saya banda बोलो 25 26 27 28 29 30 रुपये 31 रुपये 32 रुपये 34 रुपये 4 रुपये पाँच में एक कतरी बोलो 10 रुपये बोलो 10 रुपये 7 रुपये किलो 11 रुपये 12 रुपये 13 रुपये 14 रुपये 15 रुपये 16 रुपये 16 रुपये रिकवरी ಒಂದು ರೈತರ ಮಾಲು लासन का सुनो ये लास बोला 20 रुपये तीन जगह 20 रुपये 21 22 फर्क है 7 में इधर फर्क 7 में बोलो 10 रुपये 10 रुपये लेगा मान लो तो भाई भाई ये 10 रुपये जाएंगे मैं इधर पर 10 रुपये अच्छे 10 रुपये 11 रुपये बोले बोलो बोलो 15 रुपये 16 रुपये 17 रुपये 18 रुपये साथ में कतरी है अंदर ले रहे इधर बोलो ये बोलो 30 रुपये खाली 30 बहुत रुपये 31 रुपये 31 रुपये बस वहाँ नहीं सब की दुकान बोलो 30 रुपये 31 20 रुपये 20 रुपये चक्कर पकड़ 10 रुपये 11 रुपये 11 रुपये
बोला नहीं हाँ बोलो 30 रुपये 30 रुपये लिखे बोले बोलो 15 रुपये 16 रुपये 17 रुपये 18 रुपये हाँ मंगलो ये 9 में 3 बोलो 30 रुपये 30 रुपये 30 रुपये करी सच बोलो 10 रुपये 10 रुपये ಬೇಗಡ್ರಿ ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಹತ್ತು 20 ರೂಪಾಯಿ ಹಾಂ 20 ರೂಪಾಯಿ चलो 15 16 17 17 50 रुपये चिट्ठ्या बहुत मंदी होता है 11 दो तक करो 30 रुपये 31 32 34 25 रुपये ज़्यादा पकड़ो चौतीस 34 रुपये 35 रुपये लगे मुझे एक लगा इसमें वो गुरु साहब है एक ऐसा होता है एक शिव कुमार पवार है हमारा लगाओ ना को वाटते 13 में एक देखा समझता नहीं दे 10 रुपये 11 रुपये 12 रुपये 12 रुपये शोभा कर कत्तर की शोभा कत्तर की तेरा इधर कतरी क्या है कतरी बोलो 20 रुपये 21 रुपये 22 रुपये 23 रुपये 24 रुपये बोलो 35 रुपये 80 रुपये लीजिए तो बसाया लगा दो बसाया दो या चलो ना एक 80 कर बस एक कर दो लिया चलिए 80 वो इसको बोल के उधर ये नंबर क्या है भाई अरे माल 20 रुपये 14 में एक राउंड है भंडारी 30 रुपये वाला अच्छे ये 5 है 14 5 अरे बोलो 25 26 27 30 रुपये 30 रुपये 30 रुपये क्या है 30 रुपये हनुमान तो भाव रेट सामान 30 रुपये ಒಂದು ಒಮ್ಮೆ ನೋಡಿಲ್ಲ ಸಾಹೇಬ್ರ 30 रुपये मारो ಡಬಲ್ ಆಗ್ತತ್ತ ಶೂಟಿಂಗ್ बीजापुर मार्केट कर मारा आता था क्या ಬಿಜಾಪುರ मार्केट है हाँ सबर मारते देखेंगे तेरे बेटे को मोबाइल मारा महेश कुमार ये मार्किंग दे फारूक महेश कुमार 10 रुपये 11 रुपये 12 रुपये आयाज आयाज 12 रुपये शोभा गुरुपट ನಮ್ಗಳ ಇಂತ ತೆಗೀರಿ ಕನ್ಯಾಕ್ ಮಾಡ್ರಿ ಗೌಡ್ರು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ 30 रुपये ಮಿಕ್ಸ್ 15 16 17 18 20 रुपये 21 22 23 शंकर छोड़ दिए 14 31 तक ये सिंगल 14 कतरी सादा चिया देखा थोड़े बड़ा 10 सादा है कतरी भाई 5
रुपये 6 रुपये ये पहले का कतरी ये भी कतरी है कौन भाई देखा कैसा बा 6 रुपये किसे दावड़ी कौन भाई मार्किंग का कैसे देखे 15 भी ये भी कतरी है भाई कौन से 50 6 रुपये 7 रुपये 8 रुपये 9 रुपये 10 रुपये ये भी कतरी है का शोभा कतरी कैसा बा 15 2 बोलो 15 16 17 18 हाँ एक राउंड कर एक ही राउंड होगा ನಾವೇನು ಹೋಗಿ ಅದು ಹತ್ತ ಸುಮಾರು ಕೊಟ್ಟರೆ ನಾ ಏನು ಮಾಡ್ಬೇಕು ನಾವೇನು ಹೋಗ ಮನದು ಸುಮಾರು 15 16 17 18 20 20 रुपये शोभा कर उठा रहे ನೋಡ್ರಿ 16 में एक देखे ಹೋಗಿ ಬರತ್ತಿರತ್ತ 4 जगह बोलो बोलो 10 रुपये 11 रुपये 12 रुपये लिख दो 12 रुपये 4 रुपये बड़ा एक 80 कर हाँ 20 में 4 बड़ा एक कर उसके नाम से बोलो 30 रुपये 21 22 22 कर बोलो 10 रुपये किलो 10 रुपये 8 रुपये 8 रुपये वहीं पर उठा ये नको बस ये नको जिसको दो ये नको जिसको ओ माय बाय बोले बोलो 25 26 27 28 रुपये तीन मामू करा तो 200 का छापा 20 रुपये ಬರ್ತೀನಿ विशेष माला 20 में बोले 10 रुपये ये भाई करा है 7 रुपये ये नको जी हाँ मेरे भाई ये नको 7 रुपये ये नाम बोल मत रहा नाम बोलो साहिब भाई मुझावर कहते एक ही मुझावर ऐसा कर रहा मैं हुआ एक बड़ा उधर को बोल रहा 7 रुपये किलो 7 रुपये किलो ಇಲ್ಲ ಹಣ್ಣಾಗ್ಯದ हाँ 22 4 बोले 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 30 रुपये 30 रुपये 30 रुपये बरी दो एक मजे करो एक मामू कर यार नको रे डबल कर आ रहा हूं कि बस नको एक कतरी देखे बाईस कतरी बोलो 15 16 17 18 में जापर भी कर आधा करा छोड़ा ले चल जापर आटा कर ले तो आटा कर ले बाद में 23 3 तक हाँ 23 3 बोलो 30 31 32 30 रुपये 30 रुपये 30 लाल बकरी देंगे ऐसा करे कल दिन से भाई खान बार मार के नोड़ रही क्या क्या ये बहुत रुपये बरी उड़ा ಇಲ್ಲ ಹರಿ ಬಾಡಿಗೆ ಹಾಕೊಡ್ತೀನಿ ಹಣ್ಣ ಭಾಳ ಆಗಿರಿ दूर हो ಹಾಂ ये उसे भी कच्चे वाला दूध ಎಲ್ಲ देता जा तुझे ಎಲ್ಲ देता ये 30 रुपये क्या नहीं बोलते तो ये 5 रुपये ये वो पूछो 5 रुपये किलो ಇದು 5 रुपये किलो बनाना मंदिर तो 5 रुपये हरी पे कर 5 रुपये हरी कर अभी सब ಒಂದು